गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो हम लोग टायर बदलने वाले थे। टुडे आज मेरा ये वाला टायर जो है गुडियर, इसका ये फट गया एक्चुअली। एंड इट इज़ वेरी स्ट्रेंज कि ये यहाँ से फट गया ऐसे ऐसे। ओके, जनरली साइड वॉल इज़ मोस्ट वल्नरेबल टू कट्स, बट समहाउ इट गॉट कट। और आप देख सकते हैं मेरे पास 4 ऑफ रोड रिम्स थी, तो ये मुझे नॉर्मल व्हीकल का रिम बिठाना पड़ा, तो उसकी वजह से स्टेयरिंग भी थोड़ा इट्स नॉट वर्किंग फाइन। जब हाई स्पीड पे थोड़ा स्टेयरिंग इधर उधर कर रहा है, तो मैंने ऑफ रोड रिंग मंगवाई। तो अब देख सकते हैं कि ये 6J का है, ये देखिए, सॉरी 8J। आप देख सकते हैं 8 इंच का है, तो इसे 8J का रिम है। और जो अपना व्हीकल के साथ आता है ये वाला, ये 6.5J का है। अभी आप देख सकते हैं कि ये टायर 245 है और ये टायर भी 245 है, पर ये कितने वाइड दिख रहे हैं। नाउ मुझे ये अंडरस्टैंड नहीं हो रहा है कि बिकॉज ये बड़ा वाला टायर 8J पे है, रिम पे, इसलिए बड़ा दिख रहा है। तो देखिए हम इसको मेजर करते हैं। अगर हम इसको मेजर करेंगे यहाँ से, तो एक्चुअल विड्थ इसका आप देख सकते हैं 200 mm है, बट जो 245 बोलते हैं वो वो एक्चुअली यहाँ से होता है, ये साइड से, और ये डिस्टेंस यहाँ से 245 होना चाहिए। पर अगर हम लोग अभी आई एम होल्डिंग मोबाइल इन वन हैंड, तो मैं पूरी तरीक़ा से नहीं दिखा सकता, पर आप देख सकते हो कि ये ऑलमोस्ट यहाँ से कैमरे में नहीं दिख रहा है, क्योंकि कैमरे का लेंथ थोड़ा वाइड होता है साइड में, पर ये एक्चुअली इट्स अराउंड 255। ठीक है, ये पहली बात है। तो 245 होने के बाद भी ये 255 है, और ये टायर देखेंगे तो ये बहुत ही छोटा दिख रहा है। ये एक्चुअली आप देख सकते हैं, तो ये इसका सेक्शन वापस एक बार ट्राई करते हैं। इसका जो पैच है वो 200 mm का है, ठीक है। और इसमें चेक करने की बात है और एक कि ये जो बोर होना चाहिए, ये 110 mm का है सफारी का, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, एक्चुअली यहाँ पे नहीं दिख रहा है, तो ये 110 mm का है, और ये PCD 160 का होना चाहिए। PCD मतलब डिस्टेंस बिटवीन टू थिंग। बट जब भी आप ये ऑफ रोड रिम खरीद रहे हो, तो बेटर ऑप्शन है कि आप बिठा के देख लो, तो यू आर डैम श्योर। और ये टायर बिठाने के बाद सफारी जैसे लग रहा है कि पोलियो हो गया, तो मैं आई एम नॉट इन फेयर ऑफ दिस रिम, स्टॉक रिम्स। डेफिनेटली आई एम गोइंग टू चेंज द रिम। तो अभी हम लोग यहाँ पे आ गए हैं, और look at the Pungalia tires, one of the most famous। कहाँ पे? अच्छा, पुंगलिया टायर, हाँ बताया ना, पुंगलिया टायर। और यहाँ पे चेंज करेंगे हम लोग टायर अभी। ये ऑफ रोडिंग का टायर वैसे ही गंदा रह गया। मेरे साथ एक रेंज रोवर भी आई है टायर चेंज करवाने के लिए। ये देखो ट्रैवल GS 800 का ट्रैवल, देखो सस्पेंशन ट्रैवल। देखते हैं क्या।
टर्निंग के समय अंदर घिस रहा है, ये थोड़ा टायर टर्निंग के टाइम थोड़ा अंदर घिस रहा है, ये देखो। अभी बता रहा है 0.4 डिग्री घुमाओ स्टीयरिंग। ओके, तो नए टायर्स आ गए हैं। तो पर एक दिक्कत होगी क्योंकि इनका डायमीटर थोड़ा बड़ा है, तो ये देखिए यहाँ पे बहुत ही कम गैप रह रहा है।
तो मुझे ये भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि देख सकते हैं कि ये जब टायर वापस मुड़ेगा तो ये इसको लग सकता है। मुझे ये भी निकालना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि क्लियरेंस कितना रह रहा है यहाँ पे। और एक शायद से ये भी मुझे कट करना पड़े थोड़ा, तो ये तो मैं अभी कट नहीं करूँगा, बाहर जाके फिर थोड़ा सा इसका व्हीलर बढ़ा लूँगा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, टायर पहले जितने तो बड़े नहीं दिख रहे हैं, बट ठीक है, वी आर लुकिंग गुड। ये देख सकते हैं 4x4 का सीवी जॉइंट। आई डोंट नो इफ यू कैन सी इट इज मूविंग, इट विल बी पुट यू ऑन दिस। ओके, तो मैं ये निकाल रहा हूँ और फिर देखते हैं। इस साइड का निकल गया है, तो जो पहली वाली लुक थी वो आ गई है। बट मैं ये व्हीकल एज फैमिली व्हीकल भी यूज़ करता हूँ, तो बहुत ज़्यादा स्प्रे होने वाला है, स्प्रे स्प्लैश होने वाला है। तो अभी इस साइड का निकाल देते हैं। ठीक है, ओके, ये निकाल के फिर कनेक्ट करते हैं। ठीक है, जाने से पहले ये देखिए, ये एक्सेल शाफ्ट 4x4 का। ठीक है, तो ये पहले मैंने कट किया था यहाँ पे, अभी ये थोड़ा घिस रहा है, तो ये मेटल पार्ट है, इसको मैं दबा दबा के कर देता हूँ। ठीक है, ये करके मैं कनेक्ट करता हूँ वापस। ओके, हां सर हां, असं पकड, हां तुझं बोट बघ, असं पकडेल, असं साईड डावा, हां असं दोन, हां असं पकड, हां हां ओके, हां थोडा असं इकडे, हां हां, आणि हे लक्षात ठेव, हे टायमर चालू आहे का बघ, हां 18 आता 90 20 आहे 21 22 हां दिसतंय ना? हां बाबा